हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम i5 10th जनरेशन का पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं, जिसके कंपोनेंट मैं आपको दिखा देता हूं सारे। ये देखिए, गीगाबाइट का H510M S2 है, जो 11 जनरेशन का प्रोसेसर तक सपोर्ट है इसमें। और दूसरी ये 8 GB रैम सैमसंग की एक स्टिक यूज़ कर रहे हैं हम इसमें। और जेब्रोनिक का 2 GB GT 610 DDR3 ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं इसमें। और अब आ जाता है हमारा प्रोसेसर। ये देखिए आप, प्रोसेसर i5 10th जनरेशन 10400F, जिसमें 12 MB तो कैच फाइल मिलती है और आपकी 6 थ्रेड्स और 12 कोर के साथ आता है ये। तो जैसे कि मैं आपको इनके अब सीरियल नंबर भी दिखा देता हूँ। सील देखिए, ये देखिए सील पैक है और सीरियल नंबर आपका ये रहा, देख सकते हैं सीरियल नंबर। जिस भाई का पीसी बिल्ड है वो सीरियल नंबर चेक कर ले भाई अपना। और ये भी देख लीजिए, सील पैक है, इसका सीरियल नंबर यहाँ पे है और इसका सीरियल नंबर ये रहा। रैम भी देख लीजिए। बाकी बात करते हैं अगले कंपोनेंट की जो इसमें और लगने वाले हैं। एक 1 TB हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं हम। जेब्रोनिक की कैबिनेट ये हमारी आईओ सीट हो गई। She knows that I gotta be trusted. She's had love, but the money's lasting. She's had love, and she knows that